अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अज तुहाडे वास्ते लेके आए थ्रेशर फॉर सेल। इधर रिव्यू कराने ते फोन नंबर देने तन कीमत भी दसने जी। बाकी दी कंडीशन वगैरह बिल्कुल जनरल हालत खलोती ने 16 मॉडल ही ने कितों गली हुई कहानी जानवर चिट्टा वगैरह लगी हुई है, जानवर पैंट ही खलोती ने जी। देख सकते हो जी, बेहतरीन कंडीशन A1 शफकत वाले बड़ी हुई सरगोदा जराई इंडस्ट्री। बाकी ये वेट वगैरह वेख सकते हो तो वेट बेहतरीन है, टायर वगैरह जानवर वेख सकते हो, सर्विस होने खलोती है। बाकी दी यानी कि वेख लिया जी सूरत हाल वेट वगैरह दी वेट ही अच्छे। बाकी दूसरी साइड वाले वेख सकते हो छानने वगैरह बेहतरीन। डबल थ्रेशर है यानी कि चने गही दी है ते गंदा भी गही दी है। अगर कोई भाई लेना चाहते हो तो रब्ता कर सकता है जी। बाकी वेट वगैरह तुम सारे वेख सकते हो जी, बेहतरीन साफ सुथरे चने तो वेली हो गई। और अगर कोई भाई गंदा वास्ते लेना चाहता है तो लै सकता है जी। बाकी ये उरली साइड वाले कन्ने वगैरह वेख सकते हो जी, ये भी चंगे पे ने, बेहतरीन हालत है। तेरी डिमांड की गल की जाए तो भाई जी डिमांड मुनासिब ही है, क्योंकि डबल थ्रेशर है। डबल थ्रेशर की डिमांड कोई ज़्यादा ही होनी है, ये डिमांड बहुत मुनासिब ही ने। 3,60,000 रुपये की डिमांड ही ने। मौके तो थोड़े प्यार मुहब्बत लाजमी किया जासी। अगर कोई भाई लेना चाहता हो तो थ्रेशर तो नंबर लिख सकते हो जी 0344 31 66 303 0344 31 66 303। इस नंबर पर रब्ता करके थ्रेशर लेना चाहते हो तो ले सकते हो जी। तो बाकी वेख लो सूरत हाल सारी बेहतरीन साफ सुथरी। बाकी ये कन्ने वगैरह सारे वेख सकते हो जी। तो वेट बेहतरीन है, छुरियाँ वगैरह बेहतरीन साफ सुथरी पईयां, यानी कि बेहतरीन हालत है पई ने छुरियों की कंडीशन ही। बाकी किदू यानी कि कोई टुच मुरम्मत का नहीं, बेहतरीन यानी कि पई ने। ते टायर वैन की सूरत हाल वेख सकते हो, टायर थोड़ी अखी के सामने पे। अगर तुम साड़ी मैंने चंगी लगे तो साढ़े चैनल लाजमी तलो सबसक्राइब कर लगा, वीडियो लाइक कर दिता करो जी। वेख सकते हो जी मॉडल 16 उत्ते लिखे हुए ने शफकत वाले दी बड़ी ने थ्रेशर। बाकी यानी कि कन्ने वगैरह सारे वेख सकते हो हर जगह। तो टायर वगैरह वेख सकते हो जी। तो कारकर्दगी बहुत अच्छी है, दाना वगैरह साफ सुथरा है, कोई गुंडी वगैरह नहीं है, बहुत ही अच्छा बनाती है जी। तो बाकी यानी कि टायरों की सूरत हाल थोड़ी अखी के सामने पई है। तो बाकी मौके तो जाके गड्डी पास कर सकते हो जी। मिलते हैं आप किसी और वीडियो, आप दीजिए इजाज़त। मुजतबा ट्रैक्टर। अल्लाह हाफिज़।